आज सुबह का मौसम देखिए माउंट आबू का। रात को हुई थी बारिश और ये हमारा होटल जहाँ पे हम रुके हुए थे और हमारा बाइक है थोड़ा सामने। अब कहीं पे घूमते हुए, मौसम काफी प्यारा है।
अभी हम आ चुके हैं गुरु शिखर पर्वत पे। और ये देखिए, ये जो आपको सामने दिखाई दे रहा है ये घंटा, और उसके पीछे है ऑब्जर्वेटरी। बादल काफ़ी नीचे हैं। और ये जो दिखाई दे रहा है ये है एक छोटा सा मंदिर जहाँ पे भगवान दत्तात्रेय के चरण पादुका रखी गई है। फोटोग्राफी वहाँ की अलाउड नहीं है। काफ़ी अच्छा माहौल है, काफ़ी टूरिस्ट यहाँ पे आए हुए हैं देखने के लिए, और काफ़ी सीढ़ियाँ में चढ़नी पड़ी। ये है अरावली पर्वत श्रृंखला का राजस्थान का सबसे ऊंचा पॉइंट। ये भगवान दत्तात्रेय का मंदिर, और ऊपर है उनकी चरण पादुका और घंटा। अभी यहाँ पे अंदर अलाउड नहीं है, तो हम बाहर से आपको दिखा रहे हैं। काफ़ी दुकानें हैं खाने पीने के लिए, काफ़ी यहाँ पे उपलब्ध है। नीचे पार्किंग है, और वो सामने दिखाई दे रहा है माउंट आबू सिटी। काफ़ी अच्छा मौसम। ये देखिए गुरु शिखर चारधाम यात्रा। तो हम वो सिर्फ भगवान दत्तात्रेय के मंदिर और उनके चरण पादुका तक ही जाएंगे। अत्रि ऋषि और अनुसुईया माता जी के मंदिर में जाएंगे, क्योंकि उनकी ट्रैकिंग है और 15 से 20 मिनट लगेंगे। तो इतना अभी हम नहीं जाएंगे, क्योंकि सीढ़ियाँ चढ़ने में हालत काफ़ी ख़राब हो गई हमारी। बिल्कुल नीचे से चिड़िया चढ़ी, और ये ऊपर वाली लास्ट वाली चिड़िया तो काफ़ी खड़ी चढ़ाई है। अभी हम आ चुके हैं लवर्स पॉइंट, और यहाँ पे काफ़ी भीड़ आई हुई है, काफ़ी लोग यहाँ पे आए हुए। अभी ऊपर धूप थी, और धूप एकदम से कम हो गई है, और बिल्कुल ठंडा मौसम है। रेगुलर डे में तो मतलब मैम उससे बोल चलते हैं लवर्स पॉइंट पे। देखिए क्या शूटिंग लवर्स पॉइंट का है। क्या मौसम है, और क्या नज़ारे हैं, बहुत सुंदर। लोग लास्ट तक गए हुए हैं फ़ोटो सेशन करने के लिए, तो हम भी कुछ फ़ोटो ले लेते हैं, फिर चलेंगे अपने अगले ठिकाने की तरफ।